हेलो एवरीवन, दिस इज मी मनोज इंग्लिश कोच. वेलकम टू लव इंग्लिश. और आज के लेसन में हम क्लास सिक्स हनीसकल बुक की पॉइंट नंबर टू द काइट की समरी को डिस्कस करेंगे. नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड. समरी इन इंग्लिश: अ न्यू काइट लुक्स ब्राइट व्हेन द स्काई इज क्लियर एंड ब्लू. जो एक नई पतंग है वो बहुत ही ज़्यादा चमकीली लगती है व्हेन द स्काई इज क्लियर, जब आसमान साफ है और नीला नीला है. द काइट टेक्स अ प्लंज, जो पतंग है बहुत ही गोते खाती है. एंड बेंड साइड वेज, और साइड की तरफ झुकती है. इट्स टेल प्रोड्यूसेस अ क्रैकिंग नॉइज, और जो पतंग की जो पूंछ है वो क्रैकिंग नॉइज यानी कि शोर करती है जब वो हवा से थपेड़े खाती है. तो देन सडनली द काइट राइजेज हाई लाइक अ शिप विथ अ सेल क्लॉथ. जब पतंग नीचे झुकती है उसके बाद एकदम से वो पतंग बहुत ऊपर उड़ती है. उठती है, राइजेज का मतलब उठती है. और कैसी उड़ती है यहाँ पे पतंग? जैसे कि जो शिप है, एक जहाज है, और वो जहाज जिसमें कपड़ा लगा रहता है बहुत बड़ा सा, उस जहाज की तरह बहुत ही ऊपर उड़ती है वो एक बार झुकने के बाद. द काइट हैज ओनली वन सेल ऑफ स्ट्रिंग, जो पतंग है उसके पास सिर्फ एक ही धागा है. स्ट्रिंग का होता है धागा. इट राइड्स ओवर द स्ट्रॉन्ग विंड्स, और बहुत ही मजबूत जो हवा जो चल रही है उसके ऊपर वो राइड करती है, उसके ऊपर सवारी करती है. एंड क्लाइम्स टू देयर टॉप लाइक अ शिप, और उन जो हवा है, जो तेज हवा चल रही है उसके ऊपर जाके बैठ जाती है जैसे कि वो जहाज हो. इट पुल्स फॉरवर्ड व्हेन द विंड इज स्ट्रॉन्ग, और जो पतंग है जब हवा बहुत ही ज्यादा तेज चल रही होती है तो पतंग बहुत आगे आ जाती है. इट पुल्स फॉरवर्ड, फॉरवर्ड का मतलब आगे आना. बट एज द विंड फॉल्स इट ऑल्सो रेस्ट फॉर अ वाइल, और जैसे ही हवा बहुत कम हो जाती है, हवा गिरती है, जब हवा नहीं बहती है तो पतंग भी थोड़े से रेस्ट करती है, थोड़े आराम करती है थोड़े समय के लिए. When the thread tied to the kite becomes loose, और जो धागा है जो कि पतंग से बंधा हुआ है थोड़ा सा अगर लूज होता है, हल्का होता है, the flyer rolls the thread back, और जो flyer है, जो लोग पतंग उड़ा रहे हैं वो क्या करते हैं, वो अपने धागे को रोल करते हैं, लपेटने लग जाते हैं अपनी चरखी में. Then again द फ्लायर रन्स अंटिल द काइट इज फिल्ड विथ विंड एंड गोज अप, और दोबारा से जो फ्लायर हैं, जो पतंग उड़ा रहे हैं वो भागते हैं. वो कब भागते हैं? वो तब तक भागते हैं जब तक जो पतंग है वो ऊपर ना चली गई हो हवा के साथ. ऑन अ क्लियर ब्लू स्काई, जब आसमान कुछ साफ सा होता है, नीला सा होता है, द न्यू काइट शाइन्स, जो नई पतंग है वो चमकती है. बट इट गेट्स टॉर्न बैडली व्हेन इट फ्लैप्स ऑन द ट्री टॉप, पर वो फट भी जाती बहुत बुरी तरह से. अब वो फटते कब है? When it flaps on the tree top, और वो अगर किसी पेड़ के ऊपर फंस जाती है तो. Now let's discuss word notes. तो अभी तक जो हमने समरी में डिस्कस किया है वो हम एक पतंग के बारे में बात कर रहे हैं कि पतंग किस हिसाब से उड़ती है, नई पतंग अच्छी कब लगती है, वो रेस्ट कब करती है, वो गोते कब मारती है हवा के अंदर. अब हम वर्ड मीनिंग्स को डिस्कस करते हैं. ब्राइट, ब्राइट मीन्स लवली एंड शाइनिंग, सुंदर और चमकदार. ब्लू का मतलब होता है नीला, स्काई का मतलब होता है आकाश, डाइव का मतलब होता है प्लंज यानी कि गोते मारना, डिप का मतलब होता है बेंड यानी कि झुकाव, स्नैप्स का मतलब होता है मेक्स अ क्रैकिंग, फर्राना, जब हवा में पतंग उड़ती है और बहुत तेज से फर्राती है तो हम उसे बोलते हैं स्नैप. सोर्स का मतलब होता है राइजेस या सेल्स, इसका मतलब होता है ऊपर उठना. क्रेस्ट का मतलब होता है टॉप यानी कि शिखर. गस्ट का मतलब होता है स्ट्रॉमी विंड, तेज पवन का झोंका. पुल्स का मतलब होता है मूव्स फॉरवर्ड, आगे की ओर खींचना. स्ट्रिंग का मतलब होता है थ्रेड, मांजा या पतंग की डोरी. गोज लैग का मतलब होता है बिकम्स लूज, ढीली पड़ जाना. विंड बैक का मतलब होता है रोल इट बैक, चरखी पर लपेटते हुए. टाइड्स का मतलब होता है हाई वेव्स, राइज एंड फॉल ऑफ सी, भारी लहरें या ज्वार भाटा. ब्रीज का मतलब होता है जेंटल विंड या मंद हवा. विंग्स का मतलब होता है पंख. रैग्ड का मतलब होता है टॉर्न या रफ, फटे हाल या फटा हुआ. फ्लैप्स का मतलब होता है फ्लटर्स यानी कि फड़फड़ाना. स्ट्रिंग का मतलब होता है थ्रेड यानी कि डोर. फिल का मतलब होता है भरना. तो दिस वॉज द लेसन, ये थी पोएम की समरी. आई होप यू हैव लर्न समथिंग. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो. सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो एवरीवन. आज का लेसन अगर आपने इंजॉय किया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें नॉलेज अपने फ्रेंड्स के साथ. कॉमेंट सेक्शन में आप मुझे अपने फीडबैक दीजिए. ऐसे ही और इंटरेस्टिंग लेसन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें. अंटिल नेक्स्ट टाइम, keep practicing English.